या अल्लाह, मुझसे कौन सी ऐसी गलती हो गई जो 3 दिन से मुझे खाना नसीब नहीं हो रहा है। या अल्लाह, मेरी खताओं को माफ कर दे और मेरा कहीं से खाने का इंतजाम कर दे। शाम होने वाली है, चलो शहर चलकर देखती हूँ। या अल्लाह, कुछ ऐसा करिश्मा कर दे, मुझे इस घर से खाना मिल जाए। बेटी मायशा, जल्दी आओ, खाना ठंडा हो रहा है। बेटी जल्दी से खाना खा ले। मैंने अरे बेटी, तूने तो यह खाना गिरा दिया। पापा, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो। कोई बात नहीं बेटा, मैं तेरे लिए दूसरा खाना ले आता हूँ। या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने मेरे खाने का इंतजाम करवा दिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें।